ये बात मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ कि मैं ट्रैवल नहीं कर पा रहा हूँ जैसे मैं चाहता हूँ, लेकिन साला एक दिन आएगा, सारी रोड नाप दूंगा भाई अपनी बाइक से, अपने घर के नीचे से जाऊंगा हर जगह जहाँ मैं जाना चाहता हूँ यार। बहुत जल्दी वो दिन आएगा यार। डोर कोई लूटे नहीं, बीच से काटे